पहले इस वीडियो को देखिए पूरा, बहुत मजा आएगा और एक लाइक और कमेंट करिएगा जरूर से। चलो भाई। रोम रोम भाइयों। फूफा नमस्ते। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। और साले साहब क्या हाल चाल है? अरे यार जीजा, सॉरी गलती हो गया। अरे यार साले साहब, कैसे तुम्हारा लौंडा खास रहा है? चलो, जब से आए हमारे ऊपर बार बार कूद रहा है। छोड़िए, चलिए तुमको पानी पिलाते हैं। आप बैठिए, हम पानी लेकर आते हैं। रुको जरा, सबर करो। सारी बात